हाय गाइस, मैं आज नींबू ईटिंग शो करने वाली हूँ और ये है नींबू और ये है नमक। मैं मिर्ची नहीं खा सकती इसलिए मैंने सिर्फ नमक ही लिया है। नमक मुंह में पानी आ रहा है, बोलो ना। मुंह में पानी आ रहा है, खटास आ रहा है, खटास। इतना बड़ा नींबू देखा। आपके मुंह से पानी आ रहा है? हम अभी खाने वाले पता है। ये देखो गाइस, ये बहुत खट्टा है गाइस। ये देखो नींबू। आपको खाने का मन कर रहा है? वन बाइट, वन बाइट। बहुत खट्टा है। आप भी ऐसा ट्राई मत करना, ओके?